मोबाइल में मैं रील्स देख रही थी यार, आजकल ट्यूशन वाली बाजी का कितना ट्रेंड चल रहा है। और क्यों ना चले भाई, गर्मी की छुट्टियों का सबसे ज़्यादा फायदा यही लोग तो उठाते हैं। और अब तो ये ट्रेंड है कि ट्यूशन वाली बाजी का मैसेज आ जाता है, आप गर्मी की छुट्टियों में बच्चे को ट्यूशन भेजें ना भेजें। भाई मैं तो स्कूल वालों की तरह जून जुलाई की फीस लाजमी लूंगी। वैसे ऐसी ट्यूशन वाली बाजियां ना सिर्फ रील्स में ही दिखाई देती हैं, क्योंकि ट्यूशन तो मैं भी पढ़ा रही हूँ बच्चों को, लेकिन पता नहीं भाई वो कौन से बच्चे हैं जो अपनी ट्यूशन वाली बाजी को कुछ ना कुछ देते ही रहते हैं। मेरे तो सारे बच्चे ही पड़ोस से आते हैं, कुछ देने के बजाय और सुनगुन लेकर चले जाते हैं। बाद में इनकी अम्माएं आ जाती हैं, कहती हैं बबलू बता रहा था मिस ने आज पाए बनाए हैं, सोचा जरा देखाऊं तुम लोग पाए कैसे बनाते हो। ऐसे हैं मेरे स्टूडेंट।